हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू स्टडी संचार यूट्यूब चैनल। सबसे छोटा जीव कौन है? माइकोप्लाज्मा। भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? बछेंद्री पाल। सुंदरवन का डेल्टा कौन सी नदी बनाती है? गंगा ब्रह्मपुत्र। बाबर की पुत्री का क्या नाम था? गुलबदन बेगम। अटल सुरंग भारत के किस राज्य में स्थित है? हिमाचल प्रदेश। स्वतंत्र भारत के लिए व्यक्तिगत रूप से पहला ओलंपिक पदक किसने जीता? केडी जाधव। भारत नाम की उत्पत्ति का संबंध प्राचीन काल के किस प्रतापी राजा से है? भरत चक्रवर्ती। राष्ट्र ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या है? 3:2। एलिफेंटा की गुफाएं मुख्य रूप से किस वंश से संबंधित है? राष्ट्रकूट। चेनानी नासरी सुरंग भारत के किस राज्य में स्थित है? जम्मू कश्मीर। पीर पंजाल रेल सुरंग भारत के किस राज्य में स्थित है? जम्मू कश्मीर।